अब देते हैं बिजली बिजली बिजली। ये वाइट वाला चला जाएगा, वाइट में गया, ब्लू वाला जाएगा, ब्लू में, और ये भी गया। ठीक है, ठीक है भाई वीर। चलो ये इसका एंटीसी, ये उधर जाएगा। उसके बाद आएगा रेड वाला, रेड वाला ये रहा, इसका एंटीसी भी निकाल देते हैं पहले, और फिर रेड वाला गया इसमें, इसके एंटीसी को भी रख देते हैं उधर। फिर बच गया येलो, येलो वाला। थोड़ा सा टच करते हैं इसे भी, इसका एंटीसी भी निकालते हैं, इसको डालते हैं वहाँ पे, और अब जोड़ते हैं येलो वाले को। येलो गया, ये वाला ये गया। ठीक, कनेक्शंस आर गुड सो फार। थोड़ा काट दें इनको। इनको बाद में करेंगे। ये हो गए भाई। अब एक बार दें पावर इसे, और फिर क्या सिलिकॉन लगाया था, नहीं रुका। ये सही है, यहाँ पे सही है, यहाँ पे लगा रखा। चल गया। सही जगह पे। ठीक है, अब इसका ऐप में देखेंगे इसको भी। अब इसका तो एक कोई बॉक्स बना के और उसमें इनको सारों को कंसील किया जा सकता है। ये मुझे लग रहा था ये होना चाहिए।